दोस्तों वीडियो ध्यान से देखना दोस्तों। क्या हुआ भाई, ये लड़का मुंह धो रहा था तभी वो पानी लेके भाग जाता है और लड़का उसका बुलाने माँ माँ, तभी माँ लेके बाल्टी में पानी पहुँचती है और बच्चे का मुंह साफ कर देती है। तो आप लोगों को वीडियो कैसी लगी वीडियो दोस्तों वीडियो ध्यान से देखना भाई। क्या हुआ है, लड़का नहा रहा था तभी पानी करने की और ये परेशान हो जाता है काफ़ी। भाई पानी जहाँ कहाँ रहा है ये और मेरा पानी हो रहा है। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसी लगती है, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग कमेंट करके बताएं।